स्वागत है दोस्तों आपका इस एरर सॉल्वर की एक नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम कोई एरर सॉल्व नहीं करेंगे दोस्तों। आज मैं एक अनबॉक्सिंग दूंगा आपको एक जबरदस्त ब्लूटूथ स्पीकर की, तो देखते रहिएगा इस वीडियो को एंड तक। तो शुरुआत करते हैं। मैंने ये प्रोडक्ट अमेज़न से मंगाया है दोस्तों। ये मैंने परचेज किया था सेल के दौरान। तो आपको पूरा मैं वीडियो में एंड तक बताऊंगा कैसे आपको ये बाय करना है, क्या ये प्रोडक्ट आपके लिए अच्छा है या नहीं, पूरी इस वीडियो में बात होगी। तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा दोस्तों, आपको बहुत मजा आने वाला है। और ये बात मैं आपको बता दे रहा हूँ, ये अब तक का बेस्ट चीपेस्ट ब्लूटूथ स्पीकर है। इससे सस्ता आपको मार्केट में नहीं मिलेगा और इससे बेस्ट। मैं इसको JBL से भी कंपेयर करके आपको बताऊंगा ये JBL को टक्कर दे पाएगा या नहीं, इसकी बैटरी लाइफ क्या है, सारी चीजें आपको इस वीडियो में कवर होंगी। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, ठीक है। तो शुरुआत करते हैं। मैं इस बॉक्स को मैं पहले ही ओपन कर दूंगा, इसलिए इस बॉक्स को हम ओपन करते हैं, इसको देखते हैं। तो ये है हमारा ब्लूटूथ स्पीकर। ये लैपटॉप कंपनी है दोस्तों, एकदम ब्रांडेड न्यू कंपनी है ये। इसको हम आज अनबॉक्स करेंगे, देखेंगे क्या ये अच्छा है, इसकी वॉइस क्वालिटी कैसी है, सब कुछ। और जैसे कि हम देख सकते हैं इसके बैक में, इसके अंदर ये 4 बटन्स हैं दोस्तों। ये स्पेसिफिकेशंस मैं इसको डिस्क्रिप्शन में जरूर डालूंगा। ये ब्लैक कलर में मैंने मंगाया है। तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं अनबॉक्स करता हूँ इसको, देखते हैं बॉक्स में क्या है। ओके, तो ये रहा हमारा ब्लूटूथ स्पीकर। इसको रखते हैं फिलहाल साइड में और देखते हैं बॉक्स में अंदर क्या है। तो बॉक्स के अंदर हमें मिलती है एक ये डेटा केबल दोस्तों। ये डेटा केबल आपको 2 इनपुट्स के साथ मिलती है, जिससे आप ऑक्स केबल भी अपने कनेक्ट कर सकते हैं एंड अपने आप लैपटॉप या फिर USB चार्जर में भी लगा सकते हैं। ओके, ये ऑक्स केबल का भी काम करेगी एंड चार्जिंग केबल का भी आपका काम करेगी, ठीक है दोस्तों। तो और बॉक्स में क्या है दोस्तों, एक सिंपल सा ये मैनुअल है जिसको पढ़ने की शायद कोई जरूरत नहीं है आपको। और ये बिल है दोस्तों। इसका प्राइस मैं वीडियो के एंड में बताऊंगा आपको, तो वीडियो को पूरा देखिएगा, ठीक है दोस्तों। तो चलिए अब बात करते हैं हम अपने एक स्पीकर की, ठीक है। मैं आपको म्यूजिक प्ले करके भी दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले हम थोड़ा सा इसका ओवरव्यू ले लेते हैं कैसा है ये। देखिए इसके पीछे हमें 4 टैब्स के इनपुट्स मिल रहे हैं, जिसमें एक ऑन ऑफ प्ले का बटन है, ठीक है। एक USB, इसमें आप पेन ड्राइव वगैरह लगा सकते हैं। एक मेमोरी कार्ड का ऑप्शन है एंड दूसरा चार्जिंग, ठीक है। 4 बटन आपको दिए हुए हैं। अब आपको इसमें वॉल्यूम अप का बटन, वॉल्यूम डाउन, एंड इससे आप मोड चेंज कर सकते हैं। 3 मोड्स इसके अंदर है, रेडियो मोड, ऑक्स मोड एंड ब्लूटूथ मोड, ठीक है। एक पॉज एंड प्ले का बटन दिया हुआ है। तो चलिए अब हम इसको ऑन करके देखते हैं। इसकी साउंड सुनिए। The Bluetooth device is ready to pair. आप वॉल्यूम अप कर सकते हैं। अब मैं गाना प्ले करके दिखाता The हूँ। Bluetooth device is connected successfully. अब हम गाना प्ले करके इसमें सुनेंगे कैसी इसकी साउंड है, ठीक है दोस्तों। तो हम शुरुआत करते हैं दोस्तों। मैं आपको पूरी प्रॉपर साउंड सुनाऊंगा। जिंदगी भी मुझसे खफा, हम वॉल्यूम को अप करके देखेंगे दोस्तों। जिस दिन की इस दिल तो जिंदगी भी मुझ पर फिदा हो गई। मेरे पास नहीं है कोई साथ, नहीं है और किसी। देखिए इस बटन से हम इसको पॉज कर सकते हैं एंड सारे फंक्शन हम इसमें टेस्ट करेंगे। एंड देखिए मैं इसे प्ले करता हूँ फिर से। तेरे बारे में ना सोचूं ऐसी रात नहीं हम, तू तोड़े दिल मेरा तेरी औकात नहीं। ये इसकी सबसे लोएस्ट
आपको बताता हूँ। देखिए JBL से हम इसे कंपेयर अगर करें तो शायद उतनी अच्छी आपको वॉइस नहीं मिलेगी, लेकिन अगर मैं आपको इसका प्राइस बताऊंगा तो आप शॉक हो जाएंगे दोस्तों। इसका प्राइस मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दूंगा और बता भी दे रहा हूँ दोस्तों। वैसे इसका ओरिजिनल जो MRP है जो इस बॉक्स पे लिखी है वो लिखी हुई है इन्होंने 1499 जैसे कि ये शो हो रही है यहाँ पे, लेकिन मैंने इसे सेल के दौरान 399 में खरीदा था, ओनली 399। तो मैं आपको इस डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दूंगा, आप वहां पर जाके इसे बाय भी कर सकती हैं। और इसकी बैटरी लाइफ की बात करें तो जब मैंने इसे फुल चार्ज फर्स्ट टाइम किया था तो ये लगभग मेरा 3 से 4 दिन चला था, और हर डे मैंने इसे लगभग 1 घंटा तो मिनिमम यूज किया ही था, लगभग 1 घंटा या 2 घंटे। तो आप समझ सकते हैं इसकी बैटरी लाइफ। और इस बॉक्स में भी इसकी बैटरी लाइफ अगर हम देखें तो म्यूजिक टाइम इस पे 5 to 6 आवर्स लिखा हुआ है। चार्जिंग टाइम की हम बात करें तो मिनिमम 2 आवर्स तो ये लेगा। ठीक है दोस्तों, अगर इस तरह से और वीडियो देखना चाहते हैं अनबॉक्सिंग की तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए दोस्तों। आने वाले वीडियोस में हम आपको रिव्यू देंगे इस Realme के बड्स का, एंड जिससे मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ उस माइक का भी मैं आपको रिव्यू दूंगा। ठीक है, थैंक यू फॉर वॉचिंग।